Assalamu alaikum, peace be upon you. Welcome back on my channel. Hope you all are doing good and आप बहुत ही अच्छा कर रहे होंगे. Today is something new that I learned from nature that I want to share with you. कि जो नेचर है 2 दिन 3 दिन पहले जब हम यहाँ पे आते थे, जो सन होता था वो राइज नहीं हुआ होता था. जब हम निकलते थे तब ही मे बी हमें सन राइज देखने को मिलता. Now weather is changing and where are you? Why you are not changing? Why I am not changing? एंड फर्स्ट तो है हम वेकअप अर्ली नहीं, अभी तक भी नहीं हो रहे हैं. एंड अल्हम्दुलिल्लाह इट्स माई, अब तो मैं दिन भी भूल चुका हूँ, 14th और 15th डे में बी. और एंड नाउ people are changing like Girgit, and weather is telling you that you have to change, never be same. Now I am changing. Why you are not changing? Why you are behaving same to the people? हम लोगों के साथ क्यों behave same कर रहे हैं जब वो गिरगिट की तरह चेंज हो रहे हैं, को बेटर कर रहे हैं. So never be same to the same people if they are not same to you. It's the thought of the day. Hope you like it. If you like it, subscribe it, share it. You have to take rest. You have to take water. आपको पानी पीना चाहिए. So आज की मॉर्निंग की एक्सरसाइज हो गई. एंड जो मैंने स्टार्टिंग में बात कही थी कि यू हैव टू चेंज योर सेल्फ अकॉर्डिंगली, जैसे लोग चेंज हो रहे हैं आपको भी चेंज होना चाहिए. एंड ये इसका ऐसा बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि लोग अगर यू लुक ब्यूटीफुल व्हेन यू स्माइल तो आप भी बुरा बने. इसका ये भी एक पहलू है कि अगर लोग बुरे से अच्छा बन रहे हैं, आपके साथ अच्छा बिहेव कर रहे हैं, वो चेंज हो गए हैं, एंड सो आपको भी उनको माफ़ करने की ज़रूरत है. आप भी उनको फॉरगिव करें एंड आगे बढ़ते जाए फॉर योर पीस ऑफ माइंड. एंड उनको भी अब अच्छे से लाइफ गुजारने दें. एंड इट्स ऑल. एंड नाउ लेट्स से बाय टू दिस ब्यूटीफुल मॉर्निंग. एंड अब हम दिन की शुरुआत करते हैं. लेट्स गो, लेट्स डू इट. पीस. यू नो व्हाट, जब मैं यहाँ से वापस जाता हूँ इतने सारे बैग देख के लोग डर जाते हैं. यह जो मैं कल भूल गया था घर में, एंड जो आपको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए. लेट्स गो बैक, से बाय टू इट. And so here we go.